बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसूची लघुचाप विभिन्न अंचल में प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग अलर्ट तेज जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ई वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे नाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेबे ताती बढ़िलानी आहुरी बढ़िबो 20 तारिख बेलू पश्चिम उपकूल सबू जलुव द्वितीय पर्याय भोट बेलू बलांगीर में तापमात्रा 44 ରୁ 45 डिग्री सेल्सियस छुईपे भुवनेश्वर भी पारद 40 टपिपे आहरी एक पूर्वानुमान आसी विभिन्न मॉडल तेज अनुमान एक लघुचाप बंगोपसागर सृष्टि आसंता 25 तारिख में पूर्व भारत उपकूल आड़ को मुहाईपे तेज यह घनीभूत हो अवपातर रूप भी नहीं पारे केतक मॉडल दर्शाऊँ यार गति म्यांमार किंबा बांग्लादेश आड़ को रहीपे ECMWF एआई फोरकास्ट मॉडल फ्राक आकलन है यह ओडिशा उपकूल को मुहाईपे तेज अधिकांश मॉडल एजावत गतिपथ नहीं किसी स्पष्ट आकलन देखा ना संभाव्य पाणीपाग चित्र उपर सभी नजर रही कारण आसंता 25 तारिख में ओडिशा रे 6टी लोकसभा क्षेत्र सहित 42टी विधानसभा आसन में भोट रही भारतीय पाणीपाग विभाग IMD पक्षर जारी होता बुलेटिन रे अनुमान आसंता मे 31 तारिख बेलू दक्षिण पश्चिम मौसुमी केरल में प्रवेश करें एभली पूर्वानुमान चाषी कूल को आश्वस्त कर केरल को मौसुमी आगमन स्वाभाविक समय जून 1 गत वर्ष 8 दिन विलंब होता जून 8 रे मौसुमी केरल छुईला दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु आसंता 19 तारिख बेलू दक्षिण अंडमान सागर और दक्षिण पूर्व बंगोपसागर किसी अंचल में प्रवेश करें तेज पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान है आसंता 18 तारिख पूर्व भारत में पुणी ग्रीष्म लहरी फेर 3 दिन में पारद 2 ରୁ 4 डिग्री बढ़ 16 तारिख में पश्चिम ओडिशार अधिकांश स्थान में ताती 41 डिग्री टपिपे तेज नुआपड़ा 84 डिग्री ताती भाजी हेब आशंका रही भुवनेश्वर 38 छुईपे 70 पश्चिमर अधिकांश अंचल में ताती 42 डिग्री डेईपे तेज नुआपड़ा पुणी 44 डिग्री रे छटपट होईपे आसंता 19 तारिख बेलू जलिब पश्चिम ओडिशा नुआपड़ा और बलांगीर 45 डिग्री टीटलागढ़ और झरसुगुड़ा 84 डिग्री रे फुटब खोर्धा और जाजपुर में ताती 40 छुईपे इतिमध्य ओडिशा रे गरम बढ़िया आरंभ हो जाइछि गतकाली नुआपड़ा तापमात्रा 42.2 डिग्री सेल्सियस रे पहुंचता बेले बलांगीर संबलपुर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और हीराकुद रे पारद प्राय 40 डिग्री सेल्सियस छुईचे यह बाद अधिकांश स्थान में पारद 37 ରୁ 40 डिग्री भितर रही भुवनेश्वर और कटक में पारद 37 टपिछे आज दिन भितर पारालाखेमुंडे 12 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होइछे तेज कृषि पाणीपाग विशारद डॉक्टर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते आसंता 21 और 22 तारिख में केन्द्र बंगोपसागर घूर्णिबलय सृष्टि होपे यह लघुचाप रूप नहीं पारे नचेत से समय बेलू 22 ରୁ 23 तारिख अंडमान पाखे दक्षिण पश्चिम मौसुमी सक्रिय रही पारे 19 तारिख MJO दक्षिण पश्चिम मौसुमी सक्रिय होबार सहायक हो तेज 22 और 23 तारिख बेलू मौसुमी अंडमान में पहुंच 19, 20, 21 अंडमान में अधिक वर्षा संभव नहीं 22 ରୁ भारी वर्षा हो मौसुमी अग्रसर होगा जो 24 तारिख बेलू म्यांमार थाईलैंड और बांग्लादेश में भारी वर्षा होपे 25 रे पश्चिमबंग उत्तर पूर्व भारत में वर्षा संभावना अच्छी 23 ରୁ 25 तारिख भितर ओडिशा भी किसी स्थान में भारी वर्षा हो सेपरी डॉक्टर पशुपालक पूर्वानुमान है 19 राज्य में ताती क्रमागत बढ़ 19, 20, 21 तारिख में भुवनेश्वर तापमात्रा 40 टपिब 22 तारिख बेलू पश्चिम में पारद 43 टपिपे मौसुमी न आसवा पर्यंत पश्चिम में ताती प्रकोप कमिबनी।